एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक नन्हा सफेद पिल्ला रहता था, जिसका नाम मोती था। हर सुबह वह स्कूल जाते बच्चों के पीछे पीछे दौड़ता और दोपहर में स्कूल के बाहर बैठकर उनका इंतजार करता। एक दिन गांव में मेला लगा। बच्चे मोती को भी साथ ले गए। मोती बहुत खुश था, लेकिन भीड़ में मोती बच्चों से बिछड़ गया। वह डर गया और हर जगह अपने दोस्तों को खोजने लगा। गांव के बाहर एक बूढ़े आदमी ने उसे रोते देखा। मोती के गले में उसका नाम और गांव का पता लिखा पट्टा था। बूढ़े आदमी ने मोती को गोद में लिया और गांव लाकर बच्चों को सौंप दिया। बच्चे खुशी से चिल्ला उठे